नमस्कार, स्वागत है आपका टुडेज की एक और प्रस्तुति में। आज मैं जिस सीरीज के बारे में बात करने जा रहा हूं उस सीरीज का नाम है टाइपराइटर। ये टाइपराइटर जो सीरीज है सुजय घोष बना रहे हैं। ये एक हॉन्टेड हाउस के ऊपर जो है बनाने वाली सीरीज है और ये जो सीरीज है ये दिखलाई जाएगी नेटफ्लिक्स के ऊपर। नेटफ्लिक्स इसको स्ट्रीम करेगा और सिमरन सेठी जो कि नेटफ्लिक्स की तरफ से जो है क्रिएटिव एग्जीक्यूटिव है हिंदुस्तान में, उन्होंने कहा कि ये जो सीरीज बनेगी ये पूरी ये गोवा में शूट होगी। उन्होंने एक और चीज कही, ये जो पर्टिकुलर सीरीज है, इस सीरीज की सबसे खास बात क्या है कि ये जो है एक बड़े ही अलग अंदाज से बना रहे हैं सुजय घोष। सुजय घोष जो कि एक काफी कैप्टिवेटिंग डायरेक्टर है। उन्होंने ये भी कहा कि जैसे ही सुजय ने जो है ये पर्टिकुलर आइडिया हमें बताया, बोले कि हमें ऐसा एक सेकंड के अंदर लग गया कि नहीं, ये तो नेटफ्लिक्स की सीरीज है ही है। क्योंकि जो नेटफ्लिक्स की वैल्यूज हैं हाई क्वालिटी कंटेंट की, जो पूरी दुनिया से उठा करके लेकर के आते हैं, उस लेवल की ये जो है पर्टिकुलर सीरीज है। ये हॉलीवुड और जर्मनी से भी एक सीरीज, एक हॉलीवुड की सीरीज थी स्ट्रेंजर थिंग्स और एक सीरीज आई डार्क जो कि जर्मनी से बन के आई थी। ये दोनों सीरीज जो हैं काफी अच्छी घोस्ट स्लैश पैरानॉर्मल के ऊपर जो है बनी हुई हैं। और ये जो कहानी बनने जा रही है, ये वानाबी घोस्ट हंटर्स हैं कुछ, जो कि आप समझते हैं कि मैं घोस्ट हंट कर रहा हूं। वो पहुंच जाते हैं एक ऐसे विला में अपने मोहल्ले के, जहां पर जो है बहुत सारे घोस्ट हैं ये, और वो जो है उसके बाद उनके साथ क्या क्या होता है क्या नहीं होता है, इसी पर पूरी सीरीज है ये। मुझे इसके बारे में बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन अभी मिल नहीं पाई है, मैं आपको बहुत सच सच बता रहा हूँ। चीज़ क्या है कि ये लोग इस समय तक इसके बारे में जो भी इन्फॉर्मेशन बड़े रैप्स में रख रहे हैं, धीरे धीरे जो है इसके बारे में इन्फॉर्मेशन लीक कर रहे हैं जिससे कि धीरे धीरे बिल्डअप करे। तो भाई बताना हमारा फ़र्ज़ है, आपको जैसे जैसे नया इन्फॉर्मेशन मिलता है हम आपको आके बताते रहते हैं। तो यही इन्फॉर्मेशन है अभी हमारे पास टाइपराइटर के बारे में। सुजय घोष का जो अगला सीरीज है नेटफ्लिक्स के लिए, मैं आपको और इन्फॉर्मेशन दूंगा जैसे ही मुझे मिलेगी इन्फॉर्मेशन। मैं एक्टिवली सीख कर रहा हूँ इन्फॉर्मेशन, मैं बैठा हुआ नहीं हूँ, मैं एक्टिवली घुस घुस के जगह पूछ रहा हूँ कि भाई कहीं कोई इन्फॉर्मेशन आया है कि नहीं। जैसे ही मुझे पता चलेगा मैं आपके सामने आ जाऊंगा दोबारा लेके इन्फॉर्मेशन। तब तक आप देखते रहे हमारा चैनल टुडेज। मैं हूं अनुपम और आप देख रहे हैं अपना फेवरेट चैनल टुडेज। धन्यवाद।